तो आज आपको बारिश आज की हम बूंदों बारिश की की एक बूंदें सच्चाई गिनने का वाले पता हैं। चलेगा, क्योंकि आज मैं आसमान से गिरने वाली सारी बारिश की बूंदों को गिनने वाला हूँ। बजाओ ताली। लेकिन इस तरह से बारिश की बूंदों को गिनना पॉसिबल नहीं है, इसलिए मैं इस त्रिपाल का यूज करूंगा। तो अभी मैंने इस त्रिपाल को खाट में कुछ इस तरह से लगा दिया है और इस त्रिपाल की लंबाई और चौड़ाई 17.92 स्क्वायर फीट है। अब इस वाले एरिया में जितनी बारिश की बूंदे गिरेगी वो सारी इस त्रिपाल में इकट्ठी हो जाएगी। तो यहाँ पर लगातार 11 मिनट और 19 सेकंड तक बारिश आई और इसके बाद ये रुक गई और यहाँ पर हमारा इतना सा पानी इकट्ठा हुआ है। चलो अब इस पानी की बूंदों को माप करके देखते हैं। इसके लिए मैंने इस पानी को इस जुगाड़ वाले मटके में भर दिया है। अब इस मटके से बूंद बूंद करके पानी नीचे गिरेगा और इन सारी बूंदों को मैं गिन रहा हूँ। तो यार यहाँ पर लगभग 18 स्क्वायर फीट में 11 मिनट और 19 सेकंड में 58,865 बूंदे